तो गछटा को नहीं से उठे नहीं लगे गत 9-10 वर्ष है कम होता तो एमती कम कम चलने भितर धीरे धीरे किसी नेसेसिटी पड़ा तो पर्टिकुलाली जो गछ आमर रास्ता फता चलाचल काट दौरान बहुत कनसेप्ट रहा 3-4 वर्ष तले हठात खोजले गोटे गछ गला गछ जंगल अलरेडी तैयारी सारा तो या फल कौन है जो हजटा पानी रोना तेणु सब इरिगेशन भी तो डेवलप कर से पानी भी आरंभ होला शुद्ध पानी रहिला तापर चढ़ी आसे माइग्रेटरी बर्ड्स आर कमिंग